आइए दोस्तों, आपके लिए दिखाते हैं आपके फ़ोन जब फुल वाटर डैमेज आपके पास आता है तो आप किस तरीके से उसको रिपेयर करते हैं। आइए आपको नई टेक्नोलॉजी दिखाते हैं। या तो आप ब्रश से साफ़ करते हैं या थिनर डालकर साफ़ करते हैं। लेकिन अगर अधिक वाटर डैमेज सेट आता है तो आप किस तरीके से उसको साफ़ करते हैं, आइए आपको दिखाते हैं। ये देखिए फुल वाटर डैमेज सेट है। अब हम इसके लिए हमारे पास जो आईपी मशीन है, आईपी मशीन के अंदर डालेंगे और आईपी मशीन से जब इसका सेंसर काम करता है, अंदर की हीटिंग पावर जो काम करती है वो इस तरीके से फ़ोन के लिए क्लीन कर देती है। आईपी को बटन दबा के चालू करें और हमारा फ़ोन बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। ऐसी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। हम आपको ऐसी वीडियो आपको देते रहेंगे। बाकी की बाय।